और इनके मुंह से, इनके जवानी से ही आप इनके सुन सकते हैं। हाँ सर, प्लीज बताइए। सर, मेरा नाम अरुण कुमार मौर्य है और मैं लुकमानखेड़े में संडीला से बिलोंग करता हूँ। और मेरी दादी पिछले 2 सालों से खांसी से काफ़ी ज़्यादा परेशान थी। हमने मार्केट से काफ़ी सारे प्रोडक्ट यूज़ किए, खांसी के टॉनिक वगैरह, पर कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। काफ़ी खांसी और ज़्यादा हद से बढ़ती रही। फिर हमने इस केसिंग कंपनी की टॉनिक यूज़ की